आज सुबह हमें अपने मामा लेने आए और हम निकल गए अपने मामा के घर। रास्ते में खाने के लिए हमने लिए कुछ चिप्स और कुछ स्नैक्स। और हम ट्रैवलिंग में वड़ा पाव ना खाए ऐसा हो ही नहीं सकता, इसलिए फिर लिया एक वड़ा पाव ब्रेक। वो खत्म करके और फिर नज़ारे देखते हुए हमने बहुत सारी बातें की। बातें करते करते हम कब घाट के रास्ते पहुंच गए हमें पता ही नहीं चला। फिर घाट क्रॉस करके हम पहुंच गए रामेश्वर गांव। ये गांव जितना छोटा उतना ही सुंदर है। इस बार बारिश अच्छी होने की वजह से रामेश्वर डैम पूरा भरा हुआ है। इस डैम पर आने वाले कुछ दिनों में बोटिंग भी शुरू होगी। फिर ये छोटे छोटे रास्ते से होते हुए हम पहुंच गए अपने मामा के घर। और बस आज के लिए इतना ही। टिल नेक्स्ट, बी वेल।